तो कीबोर्ड के अंदर आपको 5 अलग अलग कलर वेरिएशंस जो है वो मिल जाते हैं, जो कि आप स्क्रीन पे चेकआउट कर रहे हो। तो आप अपने हिसाब से जो भी कलर चाहते हैं लेना, वो आप अपने हिसाब से मंगा सकते हैं। बाकी अगर मैं यहाँ पे स्विचेस की बात करूं तो यहाँ पे आपको लियोबोग आइस क्रिस्टल स्विच जो है वो इस कीबोर्ड के साथ देखने को मिल जाता है। अगर मैं यहाँ पे इस कीबोर्ड के स्विचेस की स्टेबिलिटी की बात करूं तो आप यहाँ पे चेकआउट करोगे कि काफी स्टेबल स्विचेस जो है वो हमें यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब आप यहाँ पे स्पेस बार देखो, मैं यहाँ से अगर दबा रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कि स्पेस बार में कुछ भी बेंड जो है वो हमें यहाँ पे मिल रहा है। आप देखेंगे प्रॉपरली पूरा का पूरा स्पेस बार जो है वो यहाँ पे दब रहा है। सेम गोज विद अदर कीज एज वेल, एंड काफी फ्लेक्सिबल जो है वो हमें यहाँ पे इसकी कीज जो है मिल रही है। खास करके जो साउंड है वो मुझे काफी ज्यादा सटल लग रहा है।